OnePlus 11 आ चुका है। मैंने 16 GB रैम और 256 वाला वेरिएंट लिया है। देखो ब्लैक कलर का है, देखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है। और इसके साथ हमें मिला है ये बॉक्स के अंदर इसका एक चार्जर, जो कि पावर चार्जर है। इसके अंदर इसकी वायर है, ये निकाल के देख लेते हैं। हाँ, ये वायर है इसके अंदर। इसके साथ एक और बॉक्स है, ऐसे छोटा सा है। इसके अंदर मिला है हमें कवर, सिलिकॉन बेस कवर मिला है इसके साथ एक। और बाकी इसके मैनुअल है, ये रीडिंग मैनुअल है। इसके साथ इसके एक कार्ड मिला है, रेड केबल कार्ड। ये शायद से वारंटी कार्ड होता है इसका। तो गाइस ये था हमारा OnePlus 11 का रिव्यू। ब्लैक कलर में लिया है मैंने, बहुत ही अच्छा है, मैट फिनिश में है और देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत है।